दोस्तों, अगर आपकी बजीज ब्रीड नहीं कर रहे, अंडे नहीं दे रहे या अंडे देकर बच्चे नहीं निकाल रहे, तो ये वीडियो आपकी किस्मत बदल सकती है। लेकिन शर्त एक ही है, आपने ये वीडियो पूरा देखना है। इससे आधा छोड़ा तो आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका भाई और आप देख रहे हैं फिंचेस पैराडाइज। दोस्तों, आज से हम एक कंप्लेंट सीरीज शुरू करने जा रहे हैं जिसमें आपको दिखाऊंगा कि जो मसला आपको होगा आप कमेंट्स करेंगे और मैं उसी पर वीडियो बनाता रहूँगा। ज़ीरो लेवल से बजीज़ का ब्रीडिंग फार्मूला, इवियान 400 mg का सही इस्तेमाल, दाना माहौल, नेस्ट लाइट, टेम्परेचर और आखिर में 100% रिजल्ट। ये वीडियो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जिन्होंने सब कुछ ट्राई कर लिया लेकिन ब्रीडिंग फिर भी नहीं हो रही। दोस्तों, सबसे पहले हमें असल मसला समझना होगा। 90% लोग यह गलती करते हैं, सिर्फ कैप्सूल दे देते हैं, डायरेक्ट पानी में मिला देते हैं। खुराक का रेशियो गलत होता है, बर्ड्स को मोटा या कमज़ोर कर देती है। ये नर और मादा दोनों की पहचान गलत होती है। याद रखें, इवियान 400 mg या विटामिन ई जादू नहीं है। ये तब काम करता है जब बाकी सिस्टम सही हो। दोस्तों, इवियान 400 mg एक विटामिन ई कैप्सूल है जो असल में रिप्रोडक्टिव सिस्टम, फर्टिलिटी, हार्मोनल बैलेंस के लिए काम करता है। बजिस के लिए फायदे ये होंगे इसमें कि नर की एक्टिविटी बढ़ाता है, ये मादा में एग फॉर्मेशन बेहतर करता है, मेटिंग स्ट्रॉन्ग करता है, फर्टाइल एग्स की चांस बढ़ाता है। लेकिन गलत तरीके से इस्तेमाल किया तो ये नुकसान भी कर सकता है। दोस्तों, मैंने हज़ारों कमेंट्स में देखा है, लोग पानी में कैप्सूल डाल देते हैं, रोज़ाना दे देते हैं, मकदार का अंदाज़ा नहीं होता, स्टिक सिक बर्ड्स को भी दे देते हैं, यानी बीमार परिंदों को भी ये देते हैं। ये वजह है कि बर्ड्स या तो ओवर हीट हो जाती है या ब्रीडिंग ब्लॉक हो जाती है। दोस्तों, मैं जो तरीका आपको सिखाने जा रहा हूँ वो प्रैक्टिकल टेस्टेड है। रूल सिंपल है, विटामिन ई सीड बाइंडिंग मेथड, यानी कैप्सूल को दाने में बाइंड करना, मिक्स करना, ताकि हर बर्ड्स को कंट्रोल्ड डोज मिले, और ये यही तरीका सेफ इफ़ेक्टिव है। दोस्तों, आज की पार्ट में हमने सीखा क्यों फीमेल बजीज क्यों फेल होती है, इवियान 400 mg क्या है, गलत तरीका कौन सा है। तो इन सब को अच्छी तरह से देखने के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो दोस्तों, आपने ऐसा करना है कि आपने 2 किलो या 1 किलो बाजरा लेना है। अगर साफ बाजरा लेना है, उसको बर्तन में, पतीली में या किसी और स्टील की बर्तन में आप रख दें और गैस मीडियम फ्लेम पर चालू करें। जब बाजरा थोड़ा सा गर्म हो जाए तो आपने इवियान 400 mg का एक कैप्सूल उसी पर या 2 कैप्सूल 1 किलो बाजरे पर अच्छी तरह से उसका तेल इस पर निकालना है और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देना है। तब तक इसको मिक्स करना है ताकि उसका जो ऑयल है वो एक एक दाने पर अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और एक एक दाने पर लग जाए। दोस्तों, फिर आपने ऐसा कर देना है कि इसको ठंडा कर देना है और अपने साफ बर्तन में इसे आप स्टोर कर लें और अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप अपने परिंदों को ये देते रहे। दोस्तों, अगर फिर भी ये ब्रीडिंग फार्मूला आपको आपके काम ना आए तो आपकी जेंडर में गलती हो सकती है, यानी आपका मेल और फीमेल कंफर्म नहीं है। और इंशाल्लाह अगर आपका मेल फीमेल कंफर्म है और आप इसे ये ब्रीडिंग फार्मूला देंगे तो इंशाल्लाह कि आपके पास 100% रिजल्ट आएगा। इंशाल्लाह, अल्लाह से यही उम्मीद है दोस्तों। तो दोस्तों, मैंने जो बातें आपको बताई हैं इस सबको अच्छी तरह से फॉलो कीजिए और फिर इंशाल्लाह से देखिए कि आपको कितना फ़ायदा होता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में अपने राय का इजहार लाजमी दीजिए। तो दोस्तों, आज से हमारा ये सिलसिला शुरू है कि आप कमेंट्स करेंगे, आपको किस कोई भी मसला होगा तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर कोशिश करूँगा कि मैं आपको उसी का जवाब दे दूँ।
तो दोस्तों मिलती है अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने परिंदों का खास ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।